प्यारी बहन, डोंट स्नीज ऑन समवन एल्सेस फेस। प्यारे दोस्तों, विंटर आने वाली है तो स्नीजिंग तो बहुत ज़्यादा हो जाएगी। मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा ताकि आप स्नीज करें और औरों को बीमार ना करें। जब आपको स्नीज आए तो आप हाथ को इस तरह करें और इस तरह प्रॉपर वे स्नीज है, और किसी के मुंह पर ना छू कर लें क्योंकि वो भी बीमार हो जाएगा। Okay, भैया. Next time I will sneeze like this. Chew like this. स्टे सेफ।